अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आज़म अवान 1209 और ये मैं एक मदरसे का डोर है, मेन डोर, तो वो हमने पॉलिश किया है। ठीक है, तो आपने मेरे चैनल पे जाना है और देखना है ये पेंट रिमूवर पहले रिमूव पॉलिश की हुई है, उसकी वीडियो बनाई है डिटेल के साथ। तो अभी हम इसके खाली पॉलिश बनाएंगे। तो जो मेरे चैनल पे नया है वो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। ठीक है, तो बाकी ये है कि हम दरवाज़े की सैंडिंग कर रहे हैं, आपको वन बाय वन सारी डिटेल देंगे। ठीक है, कि आपने दरवाज़ा पॉलिश नेचुरल दीवार कलर में पॉलिश कैसे करना है, तो उसके बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो ये हम रेगमाल लगा रहे हैं, इसमें हम रेगमाल इस्तेमाल कर रहे हैं, पट्टा रेगमाल 100 नंबर का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, 80 नंबर का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। जो 100 नंबर का रेगमाल वो हम सीधे से सीधा लगा रहे हैं और 80 नंबर का हम रेगमाल गोलों के अंदर अंदर लगा रहे हैं कि वहाँ पे उसकी सैंडिंग अच्छी तरह हो जाए। जो ब्राउन पॉलिश हुई थी पहले, उसकी जो काला का वो ख़त्म हो जाए, क्योंकि नेचुरल पॉलिश करनी है। तो नेचुरल पॉलिश के लिए इसकी जो सैंडिंग होती है बहुत ही ज़्यादा करनी पड़ती है, क्योंकि एक तो कोरी चीज़ हो, नई चीज़ हो, तो उसकी और बात होती है, वो आसानी से बंदा कर लेता है। तो अभी ये पहले ब्राउन पॉलिश हुई थी तो उसकी जो काला का इसके अंदर चली गई है, तो वो उससे साफ़ करने के लिए अच्छी तरह रगड़ाई करनी पड़ती है। ये देखें, इसके जो ग्रेन है माशाल्लाह बहुत ही प्यारे नज़र आ रहे हैं। तो जब इसे हम सिलर लगाएंगे तो इसकी और प्यारी लुक निकलेगी। ठीक है, तो माशाल्लाह ये भाई बहुत ही मेहनत के साथ तो दोस्तों इसकी सैंडिंग जो है वो जल्दी जल्दी कर रहे हैं हम। ठीक है, ये देखें फ्रंट साइड की हमने सैंडिंग कर ली है, तो बैक साइड की हम सैंडिंग कर रहे हैं दरवाज़े की। तो सैंडिंग करने के बाद अगला क्या प्रोसेस है वो भी आपको बताते हैं। ठीक है, तो आपने करना ये है कि दीवार कलर है इसकी सैंडिंग बहुत ही अच्छे तरीके से करनी है। हमारी सैंडिंग कंप्लीट हो गई है। तो सिलर लगाने से पहले हम जो ऊपर बुरा है वो ये 2 इंची का हमने ब्रश लिया, इसके साथ अच्छे तरीके से वो उतार रहे हैं। हम कपड़ा भी इस्तेमाल करेंगे और गन भी इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद हम ये सिलर का एक कोड लगा रहे हैं। आपने सिलर का अच्छी तरह कोड लगा लेना है। ठीक है, अभी आपको मैं तरीका बताने जा रहा हूँ कि आपने पॉलिश कैसे करना है। सबसे पहले आपने इस पर रेगमाल लगाना है 100 का और 80 नंबर का। उसके बाद अच्छी तरह सैंडिंग करने के बाद आपने सिलर के अच्छी तरह 2-2 कोट गन से लगा लेने हैं। तो 2-2 कोट गन से लगाने के बाद फिर मैं आपको बताता हूँ आगे क्या करना है। तो जी दोस्तों, पहले ऊपर वाले हिस्से को हमने सिलर लगाया अच्छी तरह। अभी सीढ़ी से उतर के नीचे वाले हिस्से को अच्छी तरह सिलर लगा रहे हैं, क्योंकि दरवाज़ा बहुत बड़ा है। 10 बाय 10 का दरवाज़ा है माशाल्लाह, मदरसे का दरवाज़ा है मस्जिद का, और बना भी बहुत प्यारा हुआ है। और इंशाल्लाह पॉलिश भी हम बहुत ही प्यारी कर रहे हैं। तो ये देखिए माशाल्लाह सिलर लगा रहे हैं, सिलर लग रहा है तो दरवाज़े की बहुत ही प्यारी लुक नज़र आ रही है। आपने ऐसा करना है कि सिलर को अच्छी तरह लगा देना। उसके बाद हमने जनाब इसके ऊपर लगाई है पुटीन, जहाँ जहाँ पे इसकी फिलिंग होती, फिलिंग करके हमने इस पर रेगमाल लगा रहे हैं। तो अच्छी तरह आपने रेगमाल लगा लेना। पुटीन लगाने से पहले जहाँ जहाँ पे लगती है वहाँ पहले आपने दरवाज़े की अच्छी तरह भराई कर लेनी है। उसके बाद आपने चाक मिट्टी के साथ इसकी फिलिंग करनी है जहाँ जहाँ पे फिलिंग होती है। फिलिंग करने के बाद आपने 100 नंबर के रेगमाल से देख लें, अगर वो लकीरें डाले तो आपने 220 नंबर के रेगमाल के साथ आपने इसकी कटाई करनी है, क्योंकि सिलर की भराई हो जाती है। तो 220 नंबर के साथ हम इसकी सैंडिंग कर रहे हैं। तो ये देखें जी, हमने सैंडिंग करके सिलर का एक एक कोट गन के साथ इसे लगा दिया। ठीक है, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा दरवाज़ा लग रहा है। इधर थोड़ी हमें लाइट का मसला था, तो इस वजह से अभी साथ साथ हम इसकी टचिंग कर रहे हैं।
पहले आपने चौक मिट्टी के साथ इसकी फिलिंग करनी है सारी, फिर सिलर के साथ उसकी अच्छी तरह भराई करनी है, दरवाज़े की हो, चुकाट की हो, बैक की हो, फ्रंट की हो। उसके बाद आपने टचिंग करनी है, कलर को इसी टचिंग के साथ आपने मैच करना है। दियार कलर है, इसे हमने कलर नहीं दिया मट्टी के तेल में, खाली एक हाथ पॉलिश का लगाया है और इसकी टचिंग कर रहे हैं, भराई की है और इसके बाद अभी ये टचिंग कर रहे हैं। टचिंग करने के बाद ये कुछ कैसे दिखेगा वो भी आपको मैं आगे वीडियो जा रही है तो इंशाल्लाह आपको दिखाता हूँ। तो इसकी टचिंग आपने बिल्कुल मैच करनी है, टाइटेनियम, हल्का पीला, फुल पीला, ये 3 कलर हैं, इसके साथ इसकी टचिंग होगी और इसके अलावा कोई कलर आपने इस्तेमाल नहीं करना। तो इसके साथ ही ये तैयार कलर की टचिंग हो जाती है आपकी। तो माशाल्लाह ये जो चुकाट में आपको छोटे छोटे ये गुड़ियाँ नुमा नज़र आ रही हैं ना, ये ऐसे ही हैं। और अभी ये हम सिलर की भराई कर रहे हैं, इसके बाद टचिंग करने के बाद सिलर की हम भराई कर रहे हैं, ठीक है। तो ये भराई करने के बाद आपको कुछ इस तरह नज़र आएगा। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा दरवाज़ा नज़र आ रहा है, ठीक है। इसके एक एक रग, एक एक ग्रेन बहुत ही अच्छे तरीके से वाज़ेह नज़र आ रहा है। अभी ये सिलर की हमने भराई की है और उसे कोई लैकर, कोई हार्डनर कुछ भी नहीं लगाया, ठीक है। तो उसके बाद हमने ये हमारे पास हार्डनर लैकर है, फाइनल कोट हम इसे अब लगाने जा रहे हैं हार्डनर लैकर का, क्योंकि दरवाज़ा हमारा कंप्लीट हो चुका है, बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। तो ये हम अभी फाइनल हार्डनर लैकर लगा रहे हैं। ये निप्पॉन कंपनी का हमने हार्डनर लैकर इस्तेमाल किया है। ये लैकर है, ठीक है, जो लीटर वाला, पौने लीटर वाला ये क्वार्टर है, ये लैकर का है, ठीक है। तो और वो जो छोटा क्वार्टर पड़ा है ना, उसमें हार्डनर होता है, तो इसी तरह इसे कहते हैं हार्डनर लैकर। अगर आप ऐसे ही हार्डनर लैकर लगाना चाहते हैं तो लग जाएगा, तो ये भी लग सकता है, पर हमने ये छोटा डब्बा जो है ना थिनर का एक इजाफी इसमें डाला है, 1.5 डब्बा। उसकी वजह से होता ये है कि आपका जो हार्डनर है, हार्डनर लैकर है, वो जल्दी खुश्क हो जाता है। जैसे कि वो टाइम लेगा 10 घंटे, तो आपका वो छोटा डब्बा ये थिनर वाला डालने से आपका जो हार्डनर लैकर है वो तकरीबन कोई 5-6 घंटे में खुश्क हो जाएगा, 2-3 घंटे जल्दी खुश्क हो जाता है। तो इसकी वजह से ये हमने बना लिया है, ठीक है। हमने ये छोटा डब्बा जो है ना, ये छोटा क्वार्टर, ये 1.5 क्वार्टर डाला है थिनर का। बेसिकली 1 क्वार्टर डालें तो ठीक है। अभी हमारा हार्डनर तैयार हो गया, अभी हम दरवाज़े के ऊपर लगा रहे हैं। ये देखिए जी, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा दरवाज़ा नज़र आ रहा है। ये रात को लगाया तो इस वजह से दरवाजे पे लाइटें पड़ रही हैं, तो सही पता नहीं चल रहा है कि फिनिशिंग कैसी आई। फाइनली दोस्तों हमारा दरवाज़ा तैयार हो गया है, इसकी पॉलिश हमने फ़ाइनल कर लिया है, फ़ाइनल हमने हार्डनर लैकर भी लगा दिया है। आप मेरे चैनल पे जाएं, पहले एक वीडियो पड़ी होगी, पार्ट 1 इसका हमने बनाया था कि इसकी जो पहले वाली पॉलिश है वो रिमूव किया है, और इसकी लुक देखें, कलर देखें कितना प्यारा है। और इंशाल्लाह आपको हमारी ये वीडियो आप पूरी देखें, आपको अच्छी लगेगी, और इंशाल्लाह नेक्स्ट मिलते हैं नई वीडियो के साथ।